अरे अरे, उधर रोड पर ये क्या गिरा है? अरे वाह, ये तो वॉशिंग मशीन लग रही है। चलो, मेरी छोटी बहन के बर्थडे गिफ्ट का जुगाड़ हो गया। इसे घर ले जाकर अच्छे से धो पोंछ कर चमका दूंगी तो एकदम नई जैसी लगने लगेगी। अरे प्रिया बेटी, तुम तो मार्केट गई थी ना अपनी छोटी बहन के लिए गिफ्ट लाने, तो ये क्या कचरे से उठा लाई हो? कोई ढंग का काम करो, छोटी बहन को कोई बड़ी चीज गिफ्ट करो। दादाजी, आपको तो पता है ना, अब पापा भी इस दुनिया में नहीं रहे, मेरी नौकरी भी छूट गई है और ऊपर से मेरे YouTube चैनल का भी कुछ नहीं हो रहा। वीडियो तो लोग देखते हैं लेकिन लाइक और सब्सक्राइब कोई नहीं करता। अरे प्रिया बेटी, अब तुम टेंशन मत लो। देखना, ये जो प्यारे लोग अभी तुम्हारा वीडियो देख रहे हैं ना, ये जरूर वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे, क्योंकि मेहनत कभी बेकार नहीं जाती।